हेलो, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम है मेहर सिंह रोड़ी। हमारी वर्कशॉप है समाना में, गुरु नानक ट्रक बॉडी वर्कशॉप। हमारी तरफ से ये गाड़ी तैयार की गई है 3518C BS4। हम आपको उसका व्यू दिखाते हैं। ये हमने तैयार की है गाड़ी, अभी नई। तारीख है 28/12/2019। हम इसकी आपको इंटरव्यू दिखाते हैं। देखो यारो, हमारी गाड़ी देखना कैसी है, क्लियरिटी है गाड़ी में, अच्छी गाड़ी है। ये हमारा कंडक्टर नंबर है, गुरु नानक ट्रक बॉडी वर्क्स समाना 98 558 61 830। ये हमने गाड़ी करी है गौरी शंकर शमशेर सिंह खोड़ेवाला, गोरखपुर वाला, पोंटा साहिब, सरमोर। आप देखते हो, देखो कैसे सारी तरफ से क्लियरिटी है, बढ़िया अच्छी तरीके से बनाई हुई गाड़ी है। ये गाड़ी हम बना के कंप्लीट देते हैं। गाड़ी बना के जो इस चीज़ में आप देख रहे हो सब कंप्लीट है, माल का इसमें कुछ नहीं लग रहा, जो हमने अपने तरफ से लगाया है। दोस्तों, मैं आपको मिलाता हूँ, हमारे कस्टमर हैं जिसकी गाड़ी बनाई है, आप उससे बात कीजिए। आपको कस्टमर बात करेगा, बोलिए कस्टमर। भाई मैं पोंटा साहब का रहने वाला हूँ, गाँव खोरोवाला और तहसील पोंटा साहब। गाड़ी हमारी बहुत अच्छी बनी है। हमारी गाड़ी पहले भी यहाँ पे बन के गई, सेम टू सेम ऐसी कॉपी बनी जैसी गाड़ी ये है। बस 5-6 गाड़ी हमारी यहाँ से बनी है और एक गाड़ी हमारी आज भी आएगी। हम आपको अंदर का व्यू दिखाते हैं, अंदर की भी देख सकते हैं शेप आप। हम आपको अंदर को व्यू दिखा सकते हैं। देखो ये फायर ब्रिगेड, देखो डेक सिस्टम सारा कंप्लीट। ये देखिए, जो गाड़ी के मालिक हैं, हम उससे बात कराते हैं हमारी गाड़ी कहाँ से कैसे तैयार होती है, हमने कैसे रिक्वेस्ट करते हैं। आप उनसे बात कर सकते हो। देखिए, बोलिए सर। हेलो, ना बोल सर, मैं कब तक गाड़ी लेके हैं। भाई साहब, ये समाना में हमने बाडी लगवाई है मेहर सिंह मरोड़ी, गुरु नानक बॉडी वर्कर्स समाना। और बहुत ही अच्छा काम करते हैं ये, और बहुत सुंदर हमारी गाड़ी बनाई है। बहुत ही सही से काम किया है इन्होंने। अरे रुक जाए, नीचे तो जरा बोल्ट यार अपना फाइन में।
बड़े वाली ले ला